हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नोट 30 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ या तो बिल्कुल भी नहीं आती या तो रुक रुक के आती है। ठीक है, तो इसके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन का स्पीकर साउंड में प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का ना ये ब्लूटूथ आपको चेक करना है, कहीं वो दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि हमारा ब्लूटूथ जो है दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड रह जाता है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। इसे आपको बंद करके रखना है और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है ना, और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल फोन एयरप्लेन मोड अगर चालू है मोबाइल फोन का तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। और यहाँ पर दोस्तों ये जो मैंने आपको 2-3 सेटिंग्स बताई है ना, इन 2-3 सेटिंग्स में से कोई भी सेटिंग आपकी चालू रहेगी तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। ठीक है, इनको आपको बंद करके रखना है। आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका इस्तेमाल करेंगे, तब आपको चालू करना है, अदरवाइज बाकी समय बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश से या फिर कैसे भी करके अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ध्यान रखिए ज्यादा ताकत या प्रेशर मत लगाना, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं बिल्कुल ही। ठीक है ना, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है, तो इसलिए आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज रीसेट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप कहीं दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना होगा। ठीक है?